नमस्कार साथियों, आप सभी को हमारे पीके एक्सपेरिमेंट 0022 चैनल पे स्वागत है। तो साथियों, आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे, आप जो ये सेटअप बॉक्स देख रहे हैं, ये दोस्तों फ्री डिश वाले सेटअप बॉक्स है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारे यहाँ ये रखा हुआ है और दो रखा हुआ है। तो आखिर साथियों इसमें फॉल्ट क्या है, आज उसके विषय में हम लोग जानेंगे और इसको किस तरह से दूर किया जाता है, सारा कुछ इस वीडियो में सीखेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे पीके एक्सपेरिमेंट 0022 पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाएं, क्योंकि हमारे यहाँ हर एक प्रकार की मोटर, फैन एवं अनेक प्रकार की वीडियो देखने को मिलता है। और जो भी जानकारी आपको हमारे चैनल के मार्फत से प्राप्त होता है वह 100% सटीक जानकारी मिलेगा। तो चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं और बतलाते हैं कि आखिर इसमें क्या फॉल्ट है। तो चलिए सबसे पहले हम लाइट देते हैं। तो देखिए अब हम प्लग को बोर्ड में इन करने जा रहे हैं। देखिए जैसे ही हम इसमें लाइट देते हैं तो आप देख रहे हैं कि यहाँ लाइट ऑन हो चुका है। ये थोड़ा सा प्रोसेस होने के बाद ये आ जाता है। अभी आप देख रहे हैं कि इसका नंबरिंग भी चल रहा है, देखिए। और ये कुछ देर ऐसे ऐसे होने के बाद ये ऑटोमेटिक ऑफ भी हो जाता है। तो अगर आपका सेटअप बॉक्स इस तरह से चलते चलते ऑफ हो जाए और पुनः ऑन हो जाए और बीच बीच में अगर ऑफ ऑन हो रहा है तो इसका एक ही रीज़न होता है, ये पावर सप्लाई जो इसमें लगा हुआ रहता है इसका भी फॉल्ट होता है। या पावर सप्लाई के फॉल्ट से पहले ये जो केबल आपका निकला हुआ रहता है 5 वोल्ट, 8 वोल्ट, 12 वोल्ट जो भी सप्लाई मेन कार्ड में आता है, तो इस केबल को आप इस तरह से निकाल करके और अच्छी तरह से साफ़ करके पुनः इसमें लगा दें, क्योंकि कभी कभार इसमें डस्ट कुस्ट भी आ जाने के वजह से ये सही रूप से वर्क नहीं कर पाता है। फिलहाल हमने इसको अच्छी तरह से साफ उप करके लगा चुके हैं। तो ये अभी देख रहे हैं आप कि यह काम कर रहा है। अब देखिए पुनः ऑफ हो जा रहा है। अब देखिए इधर से थोड़ा सा हम इसको फिर से वर्क करने का कोशिश कर रहे हैं। तो आप देखिए यहाँ इसका बटन है और इसमें हम दाब रहे हैं तो इनका नंबरिंग भी चालू है, यानी कि यहाँ से ये पावर ऑन ऑफ बटन है, इसलिए ये ऑफ हो जा रहा था। तो इधर से आप देख सकते हैं कि नंबर वाले बटन को जब हम माइनस प्लस को दाब रहे हैं तो ये अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। तो लेकिन दोस्तों इसमें रीज़न क्या है कि इसका ऑडियो सेक्शन में आवाज़ नहीं जा रहा है। तो आवाज़ पहले ये ठीक ठाक चल रहा था, इसी प्रोसेस में अच्छा चल रहा था, बीच में एकाएक ये ऑडियो इसका गुम हो गया है। तो ऑडियो गुम होने का कारण एक ही होता है, आपको मैं नज़दीक से दिखा दे रहा हूँ। ये जो आप यहाँ जो आप एक आईसी लगा हुआ देख रहे हैं, ये आईसी इसका ऑडियो आईसी होता है। मैं ज़रा आपको जूम करके दिखा दे रहा हूँ। ये छोटा वाला जो आईसी आप यहाँ देख रहे हैं, ये फिल्टर के बगल में लगा हुआ, यानी कि कैपेसिटर के बगल में लगा हुआ। तो ये आप जो इसका ये ऑडियो आईसी देख रहे हैं, इसके बगल में ये कैपेसिटर लगा हुआ है। तो ये ऑडियो आईसी के फॉल्ट होने के कारण इसका ऑडियो बाहर नहीं निकलता है, यानी कि आपका टेलीविज़न वगैरह में नहीं जा पाता है। तो आपको इसको करना क्या है कि या तो इसका ऑडियो आईसी आपको चेंज करना पड़ेगा। अगर आपके पास चेंज करने का सुविधा हो तो आप इसे आसानी से हॉट गन के ज़रिए चेंज कर सकते हैं। अगर आपके पास हॉट गन का व्यवस्था न हो, अगर आप चेंज करना नहीं जानते हैं, तो आप डायरेक्टली ये मेन कार्ड ला करके लगा दीजिए, तो आपका ये बीमारी दूर हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इसमें एक और प्रोसेस होता है, आप इस पे जंपर भी मार करके इसका ऑडियो बना सकते हैं। इधर से जो आप इसका 3 नंबर लेग देख रहे हैं, इस तरफ से इधर से आपको 3 नंबर का जो पिन दिखाई दे रहा है, यहाँ से आप डायरेक्ट एक वायर उठा करके ऑडियो वाले पिन पे यहाँ पे आप इसको जंपर मार दीजिएगा तो भी आपका ऑडियो आना शुरू हो जाएगा। तो ये दोस्तों कभी कभार केस में ये
काम में आता है। अन्यथा आपका अगर ऑडियो ऐसी ख़राब हो चुका है बिल्कुल रूप से, तो आपका ये जंपर वाले प्रोसेस काम नहीं करता है। तो आपको इसमें जंपर ही ये ऐसे ही बदलना पड़ेगा, जंपर आपका कोई काम में नहीं आएगा। तो आपके पास अगर ऐसी बदलने का सुविधा हो तो आप ऐसी इसमें लगा सकते हैं। अगर आपके पास ऐसी बदलने का सुविधा नहीं है तो आप इसका डायरेक्ट कार्ड चेंज करें। तो फिलहाल हम अभी देखते हैं, इसमें एक और मेरे पास सेटर बॉक्स रखा हुआ है जिसका हमने एक मेन कार्ड निकाल चुके हैं। ये मेन कार्ड अच्छा है, तो क्योंकि अभी मेरे पास आईसी बदलने का टाइम नहीं है, फिर किसी वीडियो में हम आपको आईसी बदल के भी दिखा दूंगा। तो अभी हम डायरेक्टली इसको जल्दबाजी में देना है, तो ये कार्ड लगा करके इसको दे देते हैं। बाद में हम जब फुर्सत में रहेंगे तो इसका आईसी चेंज कर लेंगे। तो चलिए अब ये कार्ड कैसे लगाते हैं तो ये भी हम दिखाते हैं। पहले कार्ड को अच्छी तरह से ब्रश से साफ़ करते हैं क्योंकि इसमें काफ़ी डस्ट लगा हुआ है। फिर दिखाते हैं कि ये कार्ड काम करेगा या नहीं।